हो आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आपको और भी अच्छा करने लेके आई है आपकी रेड से बहुत ही धमाकेदार वीडियो। सो गाइस आज की जो वीडियो के रिएक्शन है ना वो बहुत ही फाड़ा है, आप खुद चलकर वीडियो को देखो। मिलते हैं वीडियो के बाद में, क्या अच्छा है क्या बुरा आप ये नीचे कमेंट करके हमें बता देना। बाय बाय दोस्तों, थैंक यू सो मच दोस्तों। थैंक यू सो मच दोस्तों। अरे आओ ना यार, इधर तो आओ। अबे कहाँ ले जाओ, देख तो देख चलो। अरे यार क्या करें, प्यार में इतने अंधे हो चुके हैं यार तो कि आदमी ना दिखे। आप आदमी हो देख के चलो, कहने का मतलब है। हम सो सॉरी यार, एक्चुअली आप देख रहे हो ना हम काफी बिजी थे। करो जो कर रहे हो। आपको प्रॉब्लम तो नहीं है यार? इतने दिन हो गए तुम मिल ही नहीं रहे। उससे क्या प्रॉब्लम हो गया जब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है यार? क्या करोगे तुम पूछ के तिरछी नजर करके ना लड़की मत देखो। एक जिंदा किस दो यार। ये कौन सी के? कोई और जगह नहीं मिली है यार, ये सबसे सेफ जगह है। अगर कोई कुछ कहेगा ना तुम बजा लोगी ना। तुम बोल रही थी ना अभी तुम आदमी हो इसलिए ये सारी चीजें प्राइवेट जगह करी जाती है। अरे पैसे ही तो नहीं पैसे में जाने के तुम दे दो पैसे। यार देखो हमने क्या किया आज, 2 लोगों में ना हमने मजा ले लिया। हम सोच रहे थे कि 3 लोग मिल के आ जाते ना तो और मजा आता। तो तुम हमें ज्वाइन करना पसंद करोगी? मतलब हम तीनों थ्री नहीं क्या कर रहे हो, पागल हो गए हो? यार लड़का अच्छा नहीं है, देख तो ले सामने। अरे मैं अच्छी नहीं हूं यार मजा आएगा बहुत ज्यादा सोच। अरे छोड़ो यार बाबू, टाइम वेस्ट कर रही है यार तुम। यहाँ आओ ना, मैंने बोल दिया यार यही करना है तो जाके किस प्राइवेट जगह करो या आप कहाँ जाते हो? आप कहाँ जाते हो ये बताओ? हम जाते हैं होटल बुक करते हैं। कौन सा अच्छा चल रहा है आजकल? प्राइवेट जगह करते हैं, ऐसा थोड़ी ना पब्लिक जगह सारे लोगों के सामने। कहीं यार कोई सस्ता सा होटल बताओ ना जहाँ हम भी जा। 500-600 रुपए। क्या करे यार, मेरा बंदा इतना 5000 महीना कमाता है, उसमें से 2000 होटल में लगा के कैसे काम चलेगा यार? बंदा दूसरा बनाओ। हाँ। ये यार नहीं यार मेरी साइड तो इनकी साइड गलत बात है यार। प्यार इतना करती हूँ मैं इससे। मेरे कहने का मतलब यही है कि अगर तुम लोगों को करना है ना तो जाके जगह करो। वॉशरूम वगैरह में सेटिंग नहीं हो सकती? करते कैसे होता बता दो। अरे यार तुम लोग करते कैसे होता है ये भी बता दो यार, मैंने कभी किया नहीं है ना यार। बता दो तो आप इनसे बात कर लो। तुम होटल भी गई हो यार, तुम्हें पता भी है यार कैसे करते होते हैं, बता दो ना। तुम्हें नहीं पता? मुझे नहीं क्या पता। कर रहे हो? बस मैं ये बता रही हूँ कि अगर करना ही है हाँ। तो जाके प्राइवेट जगह करो। यार मैं सोच रही थी इसको छोड़ के ना तुम्हारे साथ ही कर लेती हूँ यार। चलो आ जाओ सोच लो यार, देख मैं अच्छी भी लग रही हूँ, मैं बता रही हूँ। बात हो गई है, इसने ज्वाइन करने के लिए हाँ कर दिया। हम दोनों मिलके करेंगे मजा ही। कुछ भी मैं सही बोल रही हूँ बिल्कुल। अब पैसे नहीं है, तुम जाने के भी नहीं दे रहे तो तुम सोच रहे हो ना। बदल रही हूँ? बदल नहीं रही हूँ, मैं कह रही हूँ कि थ्रीसम कर लेंगे, बहुत मजा आएगा। साथ में बंदा मेरा हो चुका है। बिल्कुल बोल रही हूँ, पागल हो गई है। चल निकलने यहाँ से। यार निकल कैसे जाए यार? तुम चलो हमारे साथ, इसको लेके चलो यार। चलो पागल है क्या? तो मतलब पक्का नहीं जा रही तुम्हारे साथ? नहीं चलो यार हम भी लेते हैं, इधर आओ यार। सॉरी यार डिस्टर्ब किया। बाय। आ जाओ ना पागल है क्या यार? हम ना एक छोटा सा प्रैंक शूट कर रहे थे, फनी वीडियो मजाक कर रहे थे। सॉरी यार, देखो सामने कैमरा लगा हुआ है। अरे यार मजा आया। ऐसे वैसे नहीं है यार हम लोग तो। नहीं यार ऐसा कुछ नहीं है, मेरा बहुत अच्छा दोस्त है ये। सो होप यू डोंट माइंड, कैन आई अपलोड ऑन यूट्यूब? Yes. पक्का कोई दिक्कत तो नहीं? नाइस टू मीट यू, थैंक यू सो मच। सॉरी थैंक बाय, नाइस टू मीट यू। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो? उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी आपको हर बार की तरह। तो प्लीज इस लाइक करें, शेयर करें और जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया रेड 7 का या फिर मेरा, तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और जल्दी से मिलियन करा दे यार। बस आप ही लोग हो जो मिलियन करा सकते हो। बाकी अच्छी वीडियोस और आती रहेगी, हम भी हंसते रहेंगे और आपको भी हंसाते रहेंगे। हम लोग मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच दोस्तों। करो थैंक यू सो मच दोस्तों।